नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube चैनल ऑल इंडिया एग्ज़ाम में। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में 2019 में कौन कौन सी हुई नियुक्तियों के बारे में डिस्कस करेंगे, जो आपके आने वाले एग्ज़ाम NTPC, SSC, ग्रुप डी में बेहद ही महत्वपूर्ण है। भगत सिंह कोश्यारी यह महाराष्ट्र के गवर्नर है और किसकी जगह लिए थे? विद्यासागर राव की जगह। डॉक्टर तमिलिसाई साउंडरराजन यह तेलंगाना के गवर्नर है। यह ESL नरसिम्हा की जगह लिए हैं। आरिफ मोहम्मद खान यह केरल के गवर्नर है। बंडारू दत्तात्रेय यह हिमाचल प्रदेश के गवर्नर है और कलराज मिश्र की जगह लिए थे। कलराज मिश्र यह राजस्थान के गवर्नर है और इन्होंने किसकी जगह ली थी? यह कल्याण सिंह जी की जगह ली थी। कृष्ण मुरारी यह पंजाब और हरियाणा के मुख्य न्यायाधीश है हाई कोर्ट के। वीराम सुब्रमण्यम यह हिमाचल प्रदेश के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश है। ऋषिकेश यह केरल के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश है। राकेश कुमार भदौरिया यह भारतीय वायुसेना के प्रमुख है। यह राकेश कुमार सिंह भदौरिया वीरेंद्र सिंह धनोआ की जगह नियुक्त हुए हैं। विवेक कुमार जौहरी यह BSF के महानिदेशक है। यह विवेक कुमार जौहरी RK मिश्रा की जगह पर नियुक्त हुए हैं। राजीव गौबा यह कैबिनेट सचिव है। अजय कुमार यह सचिव रक्षा है। रवि कपूर यह कपड़ा मंत्रालय के सचिव है। और नेक्स्ट है गिरिराज प्रसाद गुप्ता यह केक के नियंत्रक महालेखक है। चंद्रिमा शाह यह भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी की पहली महिला अध्यक्ष है। अजय कुमार भल्ला यह केंद्रीय गृह सचिव है और इन्होंने राजीव गौबा की जगह नियुक्त हुए थे। लालजी टंडन यह मध्य प्रदेश के गवर्नर है। आनंदीबेन पटेल यह उत्तर प्रदेश के गवर्नर है। फागू चौहान यह बिहार के गवर्नर है। जगदीश धनकर यह पश्चिम बंगाल के गवर्नर है। अब जगदीश धनकर और पश्चिम बंगाल को अपन बंगले से रिलेटेड करते हैं और धन कहाँ रखते हैं? बंगले के अंदर। तो इससे अपने को केवल इमेज बनानी है, PhD करनी नहीं, ओनली इमेज बनानी। धन किस में रखते हैं? बंगले में। तो इससे आपको याद हो जाएगा जगदीश धनकर पश्चिम बंगाल के गवर्नर है। रमेश त्रिपुरा के गवर्नर है। अब इसको कैसे रिलेटेड करते हैं? रमेश बेस त्रिपुरा के गवर्नर हैं। रमेश का बेस पूरा है। अपन किसी नॉर्मल लैंग्वेज में कहते हैं और इसका बेस मजबूत है, तो रमेश का बेस पूरा है। तो आप केवल ओनली रिलेटेड करना है। तो रमेश बेस किसके गवर्नर है? त्रिपुरा के। RN रवि यह नागालैंड के गवर्नर है। राजीव कुमार कौन है? वित्त सचिव। आचार्य देवव्रत ये के गुजरात के गवर्नर है। विश्वभूषण हरिचंद यह आंध्र प्रदेश के गवर्नर है। ओम बिरला ये 17वीं लोकसभा के अध्यक्ष हैं। समंत कुमार गोयल ये रो के निदेशक हैं। अरविंद कुमार ये इंटेलिजेंस ब्यूरो के निदेशक हैं। रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष विनोद कुमार यादव है। पहले लोकपाल PC घोष हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।